जहाँ तक डलाई हो ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आ जाएगा शायद। इसका रेट कितने का बेटा? हैं उसका ज़्यादा ना डाल, देख के डाल बेटा। चेक करो, जाएगा जरूर डालेंगे मेरे दोस्त, बेफिक्र हो जा। इसीलिए बोल रहा हूँ, इसीलिए रोका मैंने। अभी ये ऊपर नीचे करेगा ना तो इतना हो जाएगा कि तू परेशान हो जाएगा। ये इसकी केसिंग से 3 फुट 4 इंच में ऊपर फ्लोर साफ है। ये देख ऊपर आया हुआ देखिए, यही वजह है। चाचू कितने में डालना होता है? रुक जाओ, कंक्रीट चेक कर कितने पे भैया चेक करा कितने पे देख। अबे ऐसे चेक कर 6 पे 3 फुट 60 है, 3 फुट पे पड़ा हुआ है कंक्रीट डाल। थोड़ा सा डाल दो, थोड़ा सा मुश्किल से थोड़ा सा। अरे नहीं तू जल्दी करीब मगर अब ज़्यादा हो जाएगा, ओवरफ्लो नहीं होगा क्योंकि बाद में इसको तोड़ना भी हमें। अब देखा ना कोई ना आगे थोड़ा सा डालिए, थोड़ा एक और बार चेक करें। ओ बस चलो उसको हटा, गाड़ी हटा, चलो अरे गाड़ी की जा इसमें लगा। हो गया करीब अभी एक्स्ट्रा और है, 3 फुट 60 भी तो है ना हमारा। ये इतना का डूब रहा है, अगले पे आओ। ये और भी डूब गया। ये कंक्रीट आ रही है। ये कौन बंदा आया आज? ये सुपरवाइजर है, ये आएगा ना ये सुपरवाइजर।